क्या हम बारिश का पानी पी सकते हैं? तो ये है नॉर्मल पानी और ये है बारिश का पानी। एंड गूगल के हिसाब से बारिश का पानी पीना सेफ होता है, लेकिन मेरे को गूगल पे भरोसा नहीं है, इसलिए आज मैं ये पानी खुद पीऊंगा। तो सबसे पहले मैंने बहुत देर तक बारिश होने का वेट करा और फाइनली बारिश आ गई। फिर जल्दी से एक बाल्टी ले आया और इसमें बारिश का पानी भरना स्टार्ट कर दिया और थोड़ी सी देर में इसमें बारिश का पानी इकट्ठा हो गया और मैं जल्दी से इसे ले आया। तो इसे पीने के 2 स्टेप्स हैं। सबसे पहले हमें इस पानी को फिल्टर करना होगा, जो मैंने अपने बनाए सस्ते फिल्टर में से फिल्टर करना स्टार्ट कर दिया और थोड़ी देर में ये हो गया, लेकिन पता नहीं क्यों फिल्टर होने के बाद ये थोड़ा गंदा लग रहा है। तो अब हमें इसे बॉईल करना होगा जिससे इसके सारे बैक्टीरियाज मर जाए। फिर मैंने इसे एक ग्लास में डालकर फ्रिज के अंदर ठंडा होने के लिए रख दिया और अब तैयार है हमारा बारिश का पानी। तो सबसे पहले मैंने नॉर्मल पानी पिया जो कि नॉर्मली था और अब टाइम है ये बारिश का पानी पीने का। एंड भाई ये भी नॉर्मल पानी की तरह लग